वेलकम अगेन। अनबॉक्सिंग हो गया है। भाई खड़ा है S25 अल्ट्रा, S26 अल्ट्रा लिया, सॉरी भाई। कौन सा फोन लिया? S26 अल्ट्रा। S26 अल्ट्रा और कौन सा फोन एक्सचेंज किया भाई? S10 प्लस। S10 प्लस। भाई चलाना था। कितना साल चलाया भाई अप्रोक्सीमेटली? आपसे ही लिया हुआ था 7 ईयर्स 7 ईयर्स। भाई सैमसंग के संग 7 साल से जुड़ा हुआ था फोन, 7 साल दिन चला है ये फोन। भाई ने एक्सचेंज किया है। एक्सचेंज का रेट अच्छा मिला है कि नहीं, पहले ये बताओ भाई। जी एक्सचेंज अच्छा रेट मिला है ना? अच्छा, ओवरऑल कैसा लगा? मतलब आप हैप्पी हैं हमारी तरफ से ये S26 अल्ट्रा परचेस करके? जी बहुत हैप्पी हूँ। कुछ व्यूअर्स को बोलना चाहोगे तो भाई बोल दो प्लीज। व्यूअर्स के लिए बस इतना ही है कि आप प्लीज़ आओ, विजिट करो। एक्साइटिंग आपको डिस्काउंट वगैरह, ऑफर्स वगैरह यहाँ पर भाई से मुझे अवेल करने को मिल जाते हैं। तो मैं बस इतना ही बोलूँगा, इतना ही बोल सकता हूँ कि आप लोग प्लीज़ आइए और प्लीज़ विजिट करिए वेदांत टेलीकॉम। थैंक यू, थैंक यू।